Hello students, today we will do essay on cyclone. Essay on cyclone. Do click subscribe button. Press bell icon. So you all know what is cyclone? Cyclone is a stormy weather which take place when there is a change in the atmosphere. कैसा होता है? आंधी तूफान टाइप होता है और कब होता है? जब एटमॉस्फेयर में ज्यादातर चेंज होता है. Winds from surrounding places rush to that area. Wind blows at a great speed followed by heavy rainfall. यानी कि हवा के साथ साथ तेज हवा के साथ साथ तेज बारिश भी होती है. It causes great damage. बहुत नुकसान होता है. Many defense team come to help people. यानी कि बहुत सी डिफेंसिस टीम जो होती हैं वो पीपल का रेस्क्यू करने आती हैं. साइक्लोन इज वेरी डेंजरस, बहुत डेंजरस है. समटाइम्स शिप्स एंड स्टीमर्स फेस डेंजर ऑफ सिंकिंग. यानी कि जो शिप्स होती हैं या स्टीमर्स होते हैं वो उनके डूबने के चांसेस भी होते हैं क्योंकि वो समुद्री तूफान होता है. थैंक यू.